अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साबर मोटरसाइकिल सेल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। तो हम रोज़ाना की बुनियाद में बराए फ़रोख्त सस्ते और महयारी सेकंड हैंड मोटरसाइकिलों की रिव्यू करते हैं। अगर आप पाकिस्तान के किसी भी इलाके में हैं तो मोटरसाइकिल ख़रीदना या बेचना चाहते हैं तो हमसे रब्ता करें। हम बिल्कुल मुफ्त में आपकी मोटरसाइकिल की रिव्यू वीडियो बनाएंगे। तो अगर आप इस चैनल पर अभी न्यू हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आप लोग सबसे पहले देख सकें। तो चलते हैं अपने आज के वीडियो की। जी दोस्तों, आज एक और सेकंड हैंड यूज़ होंडा 125 मोटरसाइकिल के साथ मैं हाज़िर हूं। दोस्तों, ये मोटरसाइकिल इंतहाई अच्छी कंडीशन में और काफ़ी कम तरीन रेट में दस्तयाब है। इस मोटरसाइकिल की मुकम्मल तफसीलात मालूमात इसी वीडियो के अंदर मौजूद है। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें ताकि आपको इस मोटरसाइकिल के बारे में मुकम्मल तफसीलात मिल सके। तो चलते हैं इस मोटरसाइकिल की तफसीलात की जानिब। जी दोस्तों, ये होंडा 125 1995 मॉडल है। कंडीशन बिल्कुल ज़बरदस्त है और काफ़ी कम तरीन रेट में दस्तयाब है। इस मोटरसाइकिल के इंजन में किसी किस्म की ख़राबी मौजूद नहीं, किसी किस्म का काम नहीं। 100% वर्किंग में इसका इंजन आपको मिलने वाला है। इंजन के ऊपर वाला साइड भी काफ़ी बेहतरीन है। किसी किस्म का मेजर टचअप, रंग उखड़ा हुआ, जंग लगा हुआ बिल्कुल नहीं। इस मोटरसाइकिल की दोस्तों टैंकी टापे आप लोग मुलाहिजा कर सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त टैंकी टापे। टैंकी लीकेज वगैरह, स्क्रैच वगैरह, मेजर टचअप वगैरह बिल्कुल नहीं। इस मोटरसाइकिल की सीट काफ़ी अच्छी है दोस्तों, चलने वाली है। हल्के पुल्के सुराख तो मौजूद हैं मगर फ़िलहाल इसमें ख़र्चा नहीं करना पड़ेगा, चलने वाला है। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल की दोस्तों सीट के साथ साथ इस मोटरसाइकिल के टायर आप लोग चेक कर सकते हैं। टायरों का भी ख़र्चा दरपेश नहीं है, टायर काफ़ी चलने वाले हैं। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल के डॉक्यूमेंट्स काफ़ी क्लियर हैं, डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल तौर पर मौजूद है। इस मोटरसाइकिल की दोस्तों अगर ये मोटरसाइकिल ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर मौजूद है, आप उस पर रब्ता करके मज़ीद तफसीलात डील पक्की करवा कर ये मोटरसाइकिल बआसानी ख़रीद भी सकते हैं। इसके अलावा इस मोटरसाइकिल की नंबर की बात करें तो ये दोस्तों लाहौर में 1995 में लाहौर में रजिस्टर किया गया है। इसका नंबर आपको लाहौर का मिलने वाला है। और दोस्तों ये 55,000 रुपये में बिल्कुल फ़ाइनल है और 55,000 में ये आपको मिलने वाला है। और इस मोटरसाइकिल की लोकेशन दोस्तों इस्लामाबाद की लोकेशन है। मोटरसाइकिल इस्लामाबाद में खड़ा है।